बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज शाम रात से आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान जुमेरात 26 मार्च तक मौजूदा मगरबी सिस्टम के ज़रिए सर मुल्क के कौन कौन से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशों, ज़ालाबारी और आंधियाँ चलने का इम्कान, जबकि 28 मार्च से लेकर 31 मार्च के दौरान मगरबी बारिशों के एक और लंबे ताकतवर मगरबी सिस्टम के ज़रिए सर मुल्क के बहुत सारे इलाकों में गरज चमक के साथ मज़ीद मूसलाधार तूफ़ानी बारिशों, ज़ालाबारी और बाज़ इलाकों में शदीद मौसमी हालात और आंधियाँ चलने के हवाले से नई ताज़ा और बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हों। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर लें, बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक नाज़रीन, आप इस वक्त रेडार पर भी देख सकते हैं कि मगरबी बारिशों का मौजूदा सिलसिला सुबह बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बारिशें बरसाता हुआ इस वक्त सुबह पंजाब समेत मुल्क के दीगर बालाई, वस्ती और कुछ जनूबी इलाकों को अपनी लपेट में लेते हुए इस सिस्टम के ज़रिए सर आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान आज शाम रात से कल जुमेरात 26 मार्च तक कोयटा समेत सुबह बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ मज़ीद बारिश और ज़ालाबारी का इम्कान, बाज़ इलाकों में शदीद मौसमी हालात और तेज़ तूफ़ानी हवाएँ चलने के इम्कानात भी होंगे। जबकि आने वाले 24 से 36 घंटों के दौरान ही पिशावर, बनू कोहाट, दीर, चित्राल, स्वात, मरदान, सवाबी, हरीपुर, डेरा इस्माइल खान समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में, कश्मीर के बल्तिस्तान समेत मुल्क के दीगर बालाई इलाकों में भी गहरे बादल आने और गरज चमक के साथ मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज़ से मूसलाधार बारिश और बाज़ इलाकों में तूफ़ानी बारिश, ज़ालाबारी और शदीद मौसमी हालात का ख़तरा भी होगा। नाज़रीन, इसी सिस्टम के असरात आज बुध शाम रात से लेकर कल जुमेरात 26 मार्च के दौरान यानी आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान सुबह पंजाब के बेशतर शुमाली, वस्ती और कुछ जनूबी इलाकों पर भी होंगे। इस सिस्टम के ज़रिए असर आने वाले 24 से 36 घंटों के दौरान लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खीता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी भाउदीन, हफ्साबाद, मियांवाली, फैसलाबाद, सरगोदा, साहिवाल, वियां समेत सुबह पंजाब के बहुत सारे शुमाली वस्ती इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश, जबकि बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश और ज़ालाबारी का इम्कान होगा। नाज़रीन, इसी सिस्टम के ज़रिए सर आज और कल के दौरान लिया, भक्कर, मुल्तान, डीजी खान, डिवीजन समेत सुबह पंजाब के मुख्तलिफ जनूबी इलाकों में भी कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश, जबकि बाज़ इलाकों में तेज़ बारिश और ज़ालाबारी के इम्कानात भी होंगे। सुबह पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में इस सिस्टम के ज़रिए सर बारिश की मिकदार कहीं 5 मिलीमीटर से लेकर 10 मिलीमीटर तक और बाज़ इलाकों में 2-3 मिलीमीटर, जबकि बाज़ अजला में 10 मिलीमीटर से लेकर 25-30 मिलीमीटर तक भी बारिश हो सकती है। सुबह सिंध के चंद एक इलाकों में सखर, लाड़काना, जैकबाबा समेत सुबह सिंध के चंद इलाकों में भी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान, तहम जनूबी पंजाब के दीगर बेशतर अजला और सुबह सिंध के बेशतर इलाकों में इस सिस्टम के ज़ेरे असर कोई ज़्यादा अच्छी बारिश का इम्कान नहीं, अलबत्ता बादल गुजरते रहेंगे। नाज़रीन, इस सिस्टम के बाद 28 मार्च से लेकर 31 मार्च के दौरान मगरबी बारिशों का एक ज़्यादा लंबा, ज़्यादा ताकतवर, ज़्यादा बारिशें बरसाने वाला सिस्टम दाखिल होगा, जिसके ज़रिए असर 28 मार्च से लेकर 31 मार्च के दौरान वक्फे वक्फे से कोयटा समेत सुबह बलूचिस्तान, पिशावर समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर के बल्तिस्तान समेत सुबह पंजाब के ज़्यादातर शुमाली और वस्ती इलाकों में तूफ़ानी बारिशों, गरज चमक, शदीद मौसमी हालात और ज़ालाबारी का इम्कान। इसी दौरान मुल्तान, डीजी खान, भावलपुर, डिवीजन समेत जनूबी पंजाब में कहीं कहीं और एक मरतबा फिर से कराची में सुबह सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में भी गरज चमक के साथ मज़ीद बारिशों, आंधियाँ चलने और ज़ालाबारी के इम्कानात होंगे। कुल मिलाकर 31 मार्च तक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मगरबी बारिशों के मज़ीद 2 से 3 ताकतवर सिलसिले दाखिल होंगे, जिनमें से एक से 2 सिलसिले मुल्कगीर होंगे, जिनके ज़रिए असर कराची ता खैबर, कश्मीर, सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान समेत मुल्क भर में दूर दूर तक गरज चमक के साथ मज़ीद बारिशों, आंधियाँ चलने, गरज चमक और ज़ालाबारी के इम्कानात होंगे, जिसकी वजह से गर्मी की शिद्दत कम होगी, मौसम खुशगवार रहेगा। वेदर लवर्स, अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।